चमोली जिले के नंदानगर क्षेत्र में आपदा ने भारी तबाही मचाई। कुंतरी लगा फाली गांव में मलबे में दबे एक व्यक्ति को रेस्क्यू टीमों ने 16 घंटे के बाद जीवित बाहर निकाला। नंदानगर के कुंतरी लगा फाली गांव के 42 वर्षीय कुंवर सिंह पुत्र बलवंत सिंह का मकान मलबे में दब गया। इसमें कुंवर सिंह, उनकी पत्नी कांता देवी, बेटा विकास और विशाल लापता हो गए। एसडीआरएफ व एनडीआरएफ के साथ रेस्क्यू टीम एक ही परिवार के 4 सदस्यों के लापता होने पर मलबा हटाने में जुटी थी। इसी दौरान मलबे के अंदर से आवाज़ आई तो लगा कोई अंदर जिंदा बचा है। रेस्क्यू टीम ने तेजी दिखाई और लगभग 5 बजे मलबा हटाकर अंदर देखा तो वहां एक व्यक्ति जिंदा था, जिसकी पहचान कुंवर सिंह के रूप में हुई है। दल ने फौरन उसे मलबे से बाहर निकाला और प्राथमिक उपचार के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भेजा गया। घटना में अब तक कुंवर सिंह पुत्र बलवंत सिंह उम्र 42 साल जीवित बचे हैं। उनकी पत्नी कांता देवी उम्र 38 साल का शव बरामद कर लिया गया है। कुंवर सिंह के दोनों बेटे विकास और विशाल उम्र 10 साल दोनों के शव बरामद कर लिए गए हैं तथा अन्य ग्रामीण नरेंद्र सिंह उम्र 40 साल पुत्र कुताल सिंह, जगदम्बा प्रसाद उम्र 70 साल पुत्र ख्यालीराम, भगा देवी उम्र 65 साल पत्नी जगदम्बा प्रसाद, देवेश्वरी देवी उम्र 65 साल पत्नी दिलवर सिंह, इन सब का शव बरामद कर लिया गया है।